हाय, गुड इवनिंग। आई एम दीपक शर्मा, संस्कार जैस विजडम फुटबॉल एकेडमी से। अभी अभी ट्रेनिंग सेशन खत्म हुआ है और आज हमने ट्रेनिंग के अंदर सुबह मॉर्निंग में भी जो हमारे पास बच्चे थे उनके साथ फिटनेस करी है। उसके बाद बॉल के साथ काम किया है। फिर वो छोटे बच्चे जो 13 अंडर 13 है उनकी गेम लगाई है। और आज शाम को जो था, आज शाम के इवनिंग सेशन के अंदर जो कि हमारा 4:30 पे स्टार्ट होता है, उसमें हमने पहले सब बच्चों को एक एक ट्रैक सूट हमने और दिया हैगा। और उसके बाद हमारी जो है फिजिकल फिटनेस होती है, इंडोरेंस की है। और फिर थोड़ा सा बॉल के साथ काम किया है, ड्रिबल किया है। और साथ में हमने फिर की है आज शूटिंग प्रैक्टिस। मेरे पास रोडू से एक गोलकीपर है, अबे अंडर 21 नेशनल खेला है। और वो 2 महीने के लिए ट्रेनिंग लेने के लिए स्पेशल मेरे पास यहाँ पे आया है। और वो बच्चा मेहनत कर रहा है। उसमें आने वाले टाइम में हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि अच्छा बने, खूब अच्छे से अपना गेम को परफॉर्म करे। और कहते हैं कि प्रैक्टिस करने से सब कुछ हो जाता है। तो प्रैक्टिस कर रहा है, बड़ी मेहनत कर रहा है। देखते हैं कि आगे कितना कुछ वो कर पाता हैगा। लेकिन ये है कि मेहनत करने से बहुत कुछ जो है ठीक हो जाता है। अब आज मैं बात थोड़ा सा करना चाहूँगा कि जो ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग फुटबॉल ट्रेनिंग जो है बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। यदि हम सोचें कि रातों रात हमारे को परिणाम मिल जाए और अच्छा हो जाए सब कुछ, तो वो बड़ा मुश्किल है। क्योंकि मेरा इतना लंबा एक्सपीरियंस कोचिंग के अंदर है, तो मेरे को पता है कि हमारे पास क्या मटेरियल है, क्या माल है और क्या। जब दुकान में अच्छा माल होगा वही बिकेगा। यदि अच्छा माल नहीं है तो नहीं बिकेगा। अब कि कोई प्लेयर इंजरी से निकलता है, बहुत समय तक इंजरी रहती है और मेजर इंजरी है, तो उसकी परफॉर्मेंस पे हमेशा जो है फर्क पड़ता है। ये स्वाभाविक है, कोई भी प्लेयर होगा जो वो इंजरी से निकलता है तो उसके मन में एक थोड़ा डर भी बैठता है और थोड़ी इसकी परफॉर्मेंस में जो है फ़र्क पड़ जाता है। मेरा मानना ये है कि जो प्लेयर की फ़िटनेस है, जब फुटबॉल जो है वो एक ग्राउंड में 90 मिनट उसे खेलना है, तो फ़िटनेस बड़ी इम्पोर्टेंट होती है। फ़िटनेस 5 दिन के अंदर नहीं आ सकती। या कोई सोचे कि भई 10 दिन में फ़िटनेस आ जाएगी, फ़िटनेस के लिए पूरे साल प्लेयर को जो मेहनत करनी पड़ती है। मैं अक्सर देखता हूँ कि जितने भी खिलाड़ी आज खेल रहे होंगे, जिनका मैं हमेशा थोड़ा ऑब्ज़र्व करता हूँ, पीछे चैंपियनशिप भी उसमें भी मैंने देखा है कि जो फिजिकल फिटनेस का जो लेवल हैगा, वो बहुत डाउन है। मतलब कि ग्राउंड में जाएँगे तो सिर्फ़ गए, गेम खेली और चले गए। जब तक आप ग्राउंड में एंड्योरेंस नहीं करेंगे, आप किसी भी हालत में दौड़ नहीं पाएँगे। और फुटबॉल जो है वो दौड़ने का काम है। जब तक आप में स्टैमिना है तभी आप फुटबॉल खेल पाएँगे। बॉल का पोज़ीशन आपका जो और वो भी सबसे इम्पोर्टेंट है। क्योंकि यदि जीतने के लिए क्या चाहिए? कोई भी आप जब गेम खेल रहे हैं, मैच खेल रहे हैं, तो उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि बॉल की पोज़ीशन। यदि बॉल की पोज़ीशन हमारे पास नहीं है, तो आप बताइए कि हम कैसे जीत सकते हैं? तो हम क्या करते हैं कि जैसे बॉल आया उसको क्लियर किया, इधर फेंक दिया, उधर फेंक दिया, उससे इम्पोर्टेंट चीज़ को हम समझ नहीं पाते हैं। और जिस दिन हमारे को ये पता है जिस टीम के पास बॉल की पोज़ीशन मैक्सिमम होती है, वो टीम का परिणाम अच्छा आता है, हमेशा आता है। और ये मैं मेरे को जो है इतना एक्सपीरियंस हैगा कि जिसके पास बॉल ही नहीं होगा तो बताओ वो क्या खेलेगा। अक्सर क्या करते हैं हम लोग कि इंडिविजुअल परफॉर्म करने की कोशिश करता है खिलाड़ी कि मैं बढ़िया प्लेयर हूँ, उसके लिए क्या करेगा, वो ड्रिबल करेगा बहुत ज़्यादा और अननेसेसरी फिर चोट भी लग जाती है, बॉल भी उसकी सप्लाई ठीक नहीं होगी। तो टीम वर्क के साथ जो है टीम खेलती है, तब जाके जो है एक हमारा अच्छा परिणाम आता है। और हम क्या करते हैं कि ठीक है, जब टूर्नामेंट आया, 2 दिन पहले खेलना शुरू किया, तीसरे दिन हम टूर्नामेंट में खेलने चले गए, तो उससे परफॉर्मेंस नहीं ठीक आने वाली है और किसी हालत में नहीं आएगी। क्योंकि मैं अक्सर में एक देख रहा हूँ कि पूरे प्रदेश के अंदर हम ये कह सकते हैं, मैं किसी की भी निंदा नहीं कर रहा हूँ और सब अपनी-अपनी जगह पे अच्छा काम करते हैं जितने भी हैं। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूँ कि रेगुलर ट्रेनिंग जो है, वो एक बड़ा इम्पोर्टेंट पार्ट है। एक 4 दिन पहले आना और एक पूरे साल खेलना जो है, उससे फ़र्क पड़ता है। हम बात करते हैं हमेशा कि हिमाचली होने चाहिए, हिमाचली मैं भी मानता हूँ हिमाचली होने चाहिए। लेकिन हमें ये सोचना ज़रूर पड़ेगा कि कितनी ट्रेनिंग हम ग्राउंड के अंदर करते हैं। जब ट्रेनिंग अच्छी होगी तभी जाके हमारा परिणाम बहुत अच्छा हो सकता है। और दूसरा मैं आज ये बोलता हूँ कि एक स्वभाव बन जाता है किसी आदमी का। जैसे मान लो मेरी नेचर है कि मैंने हमेशा
जीवन के अंदर बुरा ही बोला, सबको बुरा ही कहा है, चाहे मैं सामने हुआ, चाहे पीठ के पीछे हुआ, मैं हमेशा बुरा ही करता रहूँगा। जब मैं बुराई करता रहूँगा 24 घंटे, तो मैं कितना भी कोशिश कर लूँ, तो मैं मेरा पॉज़िटिव होना बड़ा मुश्किल है। और ये मैं देखता हूँ कि मैं बहुत लोगों को समझाता हूँ कि यार आप हम दूसरे की कमी निकालने में बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि कौन कैसा है, क्या कर रहा है। लेकिन हम उसको चाहें सुधारने के लिए कि वो अपने नेचर को, स्वभाव को चेंज कर ले, लेकिन वो नहीं कर पाएगा। उसने अल्टीमेटली जाके बुराई ही करनी है, क्योंकि वो एक स्वभाव जो है पक गया हैगा। उसको ये लगने लगा है कि मैं और हम क्या सोचते हैं कि हम सबसे ज़्यादा जो है सुप्रीम हैगे। आज के टाइम में कोई सुप्रीम नहीं है, सब एक बराबर होते हैं। कहीं थोड़ी बहुत कमी हो जाती है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसमें जो है हमेशा दूसरे को नेगेटिव वे में देख रहे हैं। यदि हमारी मानसिकता जो है वो नेगेटिव हो गई है, हम यदि नेगेटिव सोच ही रख रहे हैं, तो चाह के भी कभी हम जो है पॉजिटिव नहीं बन सकते। और ये मेरे को आज कुछ देखने के लिए ज़रूर मिला है और कई बार दुःख होता है कि रिश्ते जो हैं एक के सुधारने से नहीं सुधरते। यदि रिश्ते दोनों साइड से सुधारे जाएँ, तभी रिश्ते जो है अच्छे बनते हैं। और उसमें क्या है कि कई बार किसी की कोई बात बुरी भी लगी है, तो बेटर है कि आप आपस में बैठ के जो उस बात को थोड़ा डिस्कस कर लें, पॉजिटिव वे में डिस्कस करें और उसमें सुधार हो भी सकता है। लेकिन यदि आपने हमेशा नकारात्मक सोच ही रखनी है, नेगेटिव उसमें रहना है, तो कोई भी कभी भी कोई कुछ नहीं कर सकता है। तो अपनी नेचर को हमारे को ठीक करना पड़ता है। मेरा मानना ऐसा है कि यदि मेरे से कोई भूल हुई, तो उसको मैं स्वीकार करता हूँ और उसके बाद उसको सुधारने की कोशिश करता हूँ। लेकिन ये चीज़ जो सबके अंदर शायद नहीं होगी और ना हो सकती है। मैं यही बोलता हूँ कि हमेशा अच्छे के लिए सोचें। जितना मिल-जुल के हम सब प्रयास करेंगे, तभी जो है एक अच्छा दिन जो आने वाला होता है। यदि हम सब मिलके काम करें और उसमें एक-दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ना करें, एक पॉजिटिव वे में हम यदि काम करते हैं, तो कोई दुनिया की ताकत नहीं है कि जिससे कि अच्छी चीज़ें जो है वो सामने आनी शुरू हो जाएगी भविष्य के अंदर। आप हर बात को बुरा मानने लग जाएँगे, हर बात के लिए आप नफ़रत सोच ला के रखें मन में, तो आप दूसरे के प्रति हमेशा नफ़रत ही रखेंगे। फिर चाहे कोई लाख कोशिश करो। यदि आपने आगे के रिश्ते सुधारने हैं, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जो मन के अंदर आपके किसी के प्रति मैल है, उस मैल को आपको निकालना पड़ेगा और तब जो है जाके जो है रिश्ते सुधरते हैं, संवरते हैं, सुंदर बनते हैं, जिससे कि हम आने वाले समय में एक-दूसरे के सहयोग करें, ना कि उसको टाँग खींच के उसको नीचे गिराने की कोशिश करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम मिलेंगे। मैं जो आपसे बात करता हूँ, वो मेरे मन की भावनाएँ भी होती है और जो मैंने प्रैक्टिकली जीवन में देखा है, उसके बारे में मैं आपसे बात करता हूँ। और कोशिश करता हूँ कि अपनी इन वीडियो के द्वारा जो है, आपको अपनी बात भी बोल सकूँ, आपके विचार भी सुन सकूँ। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं एक हमेशा पॉजिटिव बात करता हूँ और आज भी मैं पॉजिटिव ही बोल रहा हूँ कि आओ हम मिलकर जो है साथ में काम करते हैं। यही मेरा संदेश। जय हिंद, जय भारत।
the shadows play. The wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark